तो कैसे हो दोस्तों। आज है डे 10। आज सुबह सुबह दर्शन दिए इस नीले टैंकर ने, क्योंकि भाई बिना पानी के तो पैसा कौवा भी कुछ नहीं कर पाता है। टैंक फुल हो रहा है जैसे महीने की 1 तारीख का बैंक अकाउंट होता है, और यहाँ चल रहा है ईंटों के स्पाइड है। इन दीवारों को इतनी ठंडक दे रहा हूँ कि ये भी सोच रहे हो कि बस कर भाई, अब क्या स्विमिंग पूल बना देगा क्या। इधर हमारे मिस्त्री जी फुल फॉर्म में है। ईंट से ईंट जो ऐसे जोड़े जा रहे हैं जैसे टूटे हुए दिलों को फेविकोल का काम एकदम रफ्तार में है। और ये देखिए गर्मा गर्म सीमेंट का हलवा तैयार है, बस इसे खाना मत वरना दांतों का टाटा बाय बाय हो जाएगा। यहाँ खतरों के खिलाड़ी बने हुए हैं, हाइट से डर नहीं लगता साहब, बस घर जल्दी बनने का इंतजार है। देखते हैं डे 11 में क्या धमाका होता है। सब्सक्राइब कर लो वरना अपडेट मिस कर दोगे।